देख सकते हैं वीडियो में हम लोग का लंच हो गया अभी। और देखिए यहाँ पर बड़ा चावल डाला गया है। इसमें कौन कौन सा चिड़िया है आप लोग कमेंट करके बताओ। यहाँ देखिए रेड कलर का गौरैया है, रेड कलर का ये छोटा सा है, रेड कलर का गौरैया है, गौरैया चिड़ैया रेड कलर है। और ये हम लोगों का साइड है। अभी लंच हो गया, पूरा आदमी खाना खा लिया है, अब जा रहा है रेस्ट करने के लिए।